Alexa, who is Ankit Gola on YouTube? Sorry, I don't know that. दिल से बुरा लगता है यार. Hey guys, welcome back to my channel and in another vlog. So कैसे आप सब? मस्त मस्त तो ना एकदम झक्कास. स्वागत है आप सबका. हम मिले हैं आपसे 2 से 3 महीने बाद मिल रहे हैं हम लोग. लिटरली 2 से 3 महीने बाद. हमारी कोई वीडियो नहीं है ये चैनल पे, ना कोई चैलेंज आया है, ना व्लॉग आया है, कुछ नहीं आया है. और जो 1 महीने पहले आया था ना, वो भी अपना नहीं था. वो एक मेरे भाई की वीडियो थी जो कि मनाली में पैराग्लाइडिंग करने गए थे. तो उन्होंने हमें बोला कि आप ये वीडियो डालिए. बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो थी लिटरली, इसलिए मैंने अपलोड किया. और आप में से बहुत सारे लोगों को पसंद आई है वो वीडियो, और रिस्पॉन्स भी एकदम ओके मिला है. मज़ा आ गया. तो पता नहीं क्या हुआ था, मुझे मेरा मन ही नहीं किया व्लॉग करने का यार. मतलब मैंने उठा के ऐसे बात भी नहीं की कैमरे से, ना कुछ बोला, ना कुछ सोचा कि हाँ मैं व्लॉग करता हूँ. मतलब ऐसा भी नहीं कि मैं घर में ही बैठा था. मैं घूमने भी गया था, मैं वैष्णो देवी गया था 2 हफ्ते पहले, वहाँ भी मैंने व्लॉग नहीं किया. और मैं अभी लास्ट वीक रक्षित और मैं घूमने गए थे, शॉपिंग करने गए थे, तब भी मैंने व्लॉग नहीं किया. मतलब क्यों नहीं किया ये मुझे भी नहीं पता. बस हो गया जो होना था. 2-3 महीने रेस्ट हो गया. तो यार अब मतलब बहुत इतने दिन बाद मैंने सोचा यार बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, तो अब क्यों ना व्लॉग किया जाए. तो इसलिए मैंने कहा यार अब तो करना ही है. मतलब जब तक मैं क्वेश्चन अगर नहीं करता तो मतलब ऐसे ही रहता, फिर वो व्लॉग नहीं होता, मुझे पता है. तो मैंने कहा चलो अब व्लॉग करते हैं, कोशिश करते हैं कि मतलब डेली तो नहीं डाल पाएंगे. अब वीक में 1-2 वीडियो हो जाएंगी, या फिर 2 वीक में 1 वीडियो हो जाएगी. ऐसे ही होगा, जैसा ही होगा. प्लीज़ कोऑपरेट. तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग. और जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं गया था लास्ट वीक शॉपिंग पे. तो शॉपिंग वो किस चीज़ की थी? वो थी हमारे बर्थडे की शॉपिंग. यस, बर्थडे की शॉपिंग थी हमारा बर्थडे आ रहा है हमारा 14 तारीख को बर्थडे है. आ जाओ. तो 14 तारीख को बर्थडे है हमारा, 14th of Feb. यस, वैलेंटाइंस डे. और हम बर्थडे ही मनाते हैं, डोंट वरी. तो उसकी मैं शॉपिंग करके आऊँ अपने बर्थडे की. तो मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने क्या खरीदा है. आप बताना मुझे कमेंट्स में कैसे लग रही है, सही खरीदे, कैसी पसंद है हमारी, ज़रूर बताना. एक काम करते हैं, थोड़ी सी ना एलेक्सा से गुफ्तगू करते हैं, पूछते हैं कि वो यूट्यूब में हमें जानती है नहीं जानती. हे एलेक्सा, हु इज अंकित गोला ऑन यूट्यूब? Sorry, I don't know that. बेइज्जती. चलो कुछ और सुनते हैं. एलेक्सा, प्ले फार्ट साउंड्स. These are some fart jokes and sounds I have for you. Did you fart? Because you just blew me away. Do you mind if I hang out here until it's safe back where I farted? What do you call a person that doesn't fart in public? A private tutor. What's the definition of bravery? A man with diarrhea chancing a fart. Why don't farts graduate from high school? Because they always end up getting expelled. Would you like to hear more fart sounds and jokes? Yes. These are some fart jokes and sounds. What do you get if you eat refried beans and onions? Tear gas. What does Mitt Romney say when he farts? Obama did it. What did the burp say to the Alexa, other burp? stop. वाह. Okay, feel free to reach out to me to play more. Okay, Alexa, thank you. Goodbye. Goodbye. कितना अच्छी है ना Alexa, देख लो. फार्ट साउंड सुनाती है हमें, एक से एक मजेदार फार्ट साउंड्स. मजा आ गया Alexa से बात करके ना. दिल खुश हो गया. Alexa से मतलब मैं अच्छी बातें करता हूँ. I pronounce that loud, but I'm always working Alexa, on how I stop. say. मतलब मैं नाम नहीं लूंगा इसका यार, ये फिर चालू हो जाएगी. मतलब मैं इससे इतनी मस्त बातें करता हूँ, और मतलब पूरा एंजॉयमेंट कराती है Alexa मेरे को यार. मतलब ऐसा अकेला फील ही नहीं होने देती है कि Alexa मुझे.
आपको दिखाता हूँ मैंने क्या परचेज किया था। ये देखो, ये 2 बैग। ये है मेरा फर्स्ट बैग, जो कि मैंने ये एक वाइट जीन्स खरीदी थी शॉपर स्टॉप से। वो ये है हमारी वाइट जीन्स। सही है ना, मतलब मेरा मन था वाइट जीन्स पहनने का यार, तो मैंने सोचा खरीद लेते हैं। अच्छी लगी मुझे, फिट भी बहुत अच्छा आया था इसका, देखो कि सही लग रही है काफ़ी। और ये मुझे पड़ी थी, मतलब इसका प्राइस था 2799, बट ये थी सेल में 50% ऑफ, तो ये मुझे अराउंड 1400 की पड़ी थी। तो ये हो गई हमारी एक वाइट जीन्स। और ये हमारा ज़ारा का बैग जो हमने ज़ारा से परचेज किया है। तो पहले तो मैं आपको एक बढ़िया सी चीज़ दिखाता हूँ। ये मैंने देखो वॉलेट परचेज किया एक, ठीक है, मेरे पास था, बट ये मुझे बहुत पसंद आया वहाँ देख के ना। इसकी वो इसका मटेरियल रबरिस्ट, ओह क्या ही था ये। पूरा भी मैंने इसको खोला नहीं है, बर्थडे पे ही लूँ, मतलब इसमें सामान रखूँगा। सही लग रहा है ना काफ़ी? कमेंट में बताओ यार कैसा लग रहा है। और ये था कुछ 1290 का, तो ये सेल पे नहीं था, ये मुझे MRP पे ही मिला है। अब चलते हैं दूसरी चीज़ की तरफ। वाओ, द ब्लैक स्वेटर। यस, ये है हमारा ब्लैक स्वेटर। तो ये है हमारा ब्लैक स्वेटर। ये भी आपको शायद से वीडियो में समझ ना आए, बट द मटेरियल इज़ रियली नाइस। मतलब यार बहुत ही मस्त मटेरियल है। और ये देखो, ये मुझे सेल में मिला है 1790 और MRP थी इसकी 2990। तो ये सेल में मुझे इतने का मिला है। बेस्ट यार, सेल में मतलब बहुत ही सही सही चीज़ें मिलती है। और लास्ट चीज़ जो कि है आहा सबकी फेवरेट, द डेनिम जैकेट बॉयज, वो भी ब्लैक। स्वाद, मतलब क्या लग रही है आप लोग देखो। और ये चलो मैं अब इसकी वो नहीं दिखाऊंगा, इसकी MRP देखो एक बार, ये है 2790। आप सोच रहे होगे कितने की होगी, 2500 नहीं ना, इतने की होगी ना ऑब्वियसली। तो ये देखो सेल में मुझे कितने की मिली है, मतलब ये लास्ट पीस था और साइज भी मेरा ही था। और ये देखो कितना सही प्राइस में मिली यार मुझे। तो ये सब चीज़ें थी मेरी बर्थडे की शॉपिंग। आई होप आपको पसंद आए, बाकी उसी दिन पहनेंगे तो देखेंगे। और सबसे मेरा फेवरेट ये है यार वॉलेट, मैं बता रहा हूँ, अगर आप जाओगे ना आपको खुद बहुत पसंद आएगा। इसका ये जो रबरिश मटेरियल है ना, ये एक नंबर है, एक नंबर। गाइस ये थी मेरी बर्थडे की शॉपिंग। ये सब चीज़ें मैंने खरीदी है, वाइट जीन्स एंड ब्लैक स्वेटर, एक वॉलेट और एक डेनिम जैकेट। तो मतलब सेल में एक नंबर चीज़ मिली है मुझे। मैं गया था अभी लास्ट वीक ही गया था, मतलब अभी भी होगी कलेक्शन। मैं गया था DLF प्रोमिनेंट गया था वसंत कुंज में जो है, वहाँ पे बहुत ही अच्छी कलेक्शन थी वहाँ पे। तो वहाँ से ये सब मैंने परचेज किया है। तो कैसा लगा मुझे कमेंट में बताना यार एक बार, सही है ना? मतलब बाकी बर्थडे पे पहनेंगे तो अगर उस दिन ब्लॉग बनाएंगे, वैसे बनाएंगे यार, मैंने सोचा हुआ बनाऊंगा, तो उस दिन आपको बना के फिर दिखाऊंगा कैसा आउटफिट है। बाकी इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे मैं अपलोड करूंगा पिक, तो आप देख लेना कैसा लग रहा है आउटफिट। बाकी यस, ये थी हमारी बर्थडे की शॉपिंग और आई होप आपको पसंद आए। तो यस गाइस, इस ब्लॉग को इतना ही रखते हैं, अभी शुरुआत थी। आई होप आपको पसंद आएगा यार, छोटा सा ब्लॉग। बाकी ये बॉय एलेक्सा वाला पार्ट तो मतलब होप करता हूँ आपको पसंद आया यार थोड़ा। तो चलो मिलेंगे किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, बनाएंगे यार अब ब्लॉग, मतलब कोशिश करेंगे हम कंटिन्यू रहे। और यार नए हो चैनल पे तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना यार, जल्दी से 500 सब्सक्राइबर्स पूरे करते हैं। और प्यार दिखाओ थोड़े चैनल पे, कमेंट करो कैसा लगा ब्लॉग, और ये सब मैंने जो दिखाया आपको कैसा लगा। और जो भी नए हो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करके आना यार, थोड़ा दिखाओ तभी मोटिवेशन मिलता है ना। तो चलो मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन स्टे सेफ, स्टे होम, पीस, बाय बाय।